अस्सलाम वालेकुम, मैं वेले पठान ते वेले पठान दे चैनल तुहाडे सारेयां दा यार वेलकम। अज मेरी वीडियो है बड़ी दिल दहला देने वाली इंज कि यार जेह्ड़े लोग सैलाब दे विच ने ओह् बहुत ही मजबूर ते बड़ी मुफलिस हालत दे विच ने। उन्हां दी जिन्नी मदद कीती जा सके कम है, उन्हें जिन्नी हो सके मदद करो यार, क्योंकि वो मदद इस टाइम बिल्कुल ज़रूरतमंद नहीं। अगर कोई जितनी भी मदद कर सकते करो, ज़्यादा नहीं तो कम से कम वीडियो में वायरल तो कर सकते हो यार। जड़ा बंदा वेखे वीडियो में शेयर करे, ठीक है, फुल वॉच करे ताकि अगे जाए। तो वीडियो फिर देखो यार, मैं सारे मंजर दिखाए ने। लोग गरीब भी गरीब नूं बचा रहे, लोग खाने दी चीज़ां मतलब कढ़ाए जिहदे पकदियां ने ओह लैके लोगों को बचा रहे हैं। रोड ते उत्ते रस्सियां बनियां हुई ने, ठीक है यार। बहुत ही वो इस टाइम गंभीर हाल च, उन्होंने मदद करो यार। अगर कोई कर सकता है तो बड़ी मेहरबानी, ठीक है। कम से कम नहीं तो वीडियो वायरल करो यार। मैंने इस वीडियो तो प्रमोशन ही वायरल चाहिए ताकि ऐसे कोई बंदे देख लैन जिन्ना जो मदद कर सकते हैं तो वह कर लैन। उस शायद वो साड़ा भी कोई हिस्सा पै जाए यार। मैं वैसे गौरमेंट को 10 रुपये भी सेंड किए जो मंगन दे सी यार। गौरमेंट बहुत गलत काम कर दी है, क्योंकि पहले हंगामी हालात तो बचन की इन्होंने कोशिश करनी चाहिए, ना कि बाद चो बचाने कोशिश करनी चाहिए। हालांकि बचाने की कोशिश करनी चाहिए, पर जो इस तो पहले अगर कोई जाना जी जांदियां ने वो बच जान तो अच्छा नहीं, बहुत अच्छा नहीं। अगर चंदे नाल हुण दूसरे मुल्कों के इमदाद लैन नाल पैसे देन नाल बड़ी इमदाद करने किसी जान वापस आ सकती नहीं। पर यार जो जाना रह गए ने वो भी साढ़े वास्ते बहुत कीमती ने, उन्होंने बचाओ। अगर कोई बचा सकता है तो यार, अगर कोई जिन्नी तफीक हसबे तफीक है उन्नी वो मदद करे, नहीं तो कम से कम वीडियो तो वायरल करे वेख लेंगे। वैसे मैं 40-50 जो मेरे व्यूअर्स ने, मैं उन्होंने बहुत खुशामदीद दिल अदा करना। तो जो नए आने वाले भी वेलकम तो यार ज़रूर कराया जाए, क्योंकि वीडियो मैं वेख के बहुत इमोशनल हो गया सी। ये मेरे कज़न ने मैंने बना के सेंड कीतियां सी, उन्होंने पता सी कि मैं एक छोटा चैनल खोलिया यूट्यूब, तो मैं अपने यूट्यूब तो चलावांगा। शायद कोई ऐसा हो मदद करने वाला हो जो कर सके, तो यार उसने मेरे तो जिम्मेदारी सुठी। मैं बहुत सोचने तो बाद मतलब मैंने कैसे ना से कोशिश कर वे यार बुरे हालात, पर मैं 10 रुपये सेंड किए यार जिन्नी हसबत विक सी। तो बाद चो मैं सोचा हूँ वीडियो बना दें, कोई शायद कि ऐसा बंदा वेल है जो इस वीडियो में वेखे, पता लगे उन्होंने कि यार की हालात ने जिसने नहीं वेखे हुई, क्योंकि हालात सलाब सारे पता है पर अंदरूनी हालात का बहुत कम लोगों को पता है। तो यार तुम शेयर करें।
Bye.